बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीबल्लाह। आज फिर मैं एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर हुई हूँ। ये बहुत ही मज़ेदार से खजूर के हम लोग बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़े के बनते हैं। ये किस तरह बनाए जाते हैं ये मैं आपको बता दूँ। ये देखें, ये एक गिलास मैंने मूंगफली का लिया है, एक मैंने खजूर लिए हैं और नरम वाली खजूर ली हैं, और साथ ही मैंने सफ़ेद तिल लिए हैं। और ये देखें, ये इस तरह की खजूरें नरम और सॉफ्ट होनी चाहिए। इससे बहुत ही मज़े के ये हमारे बन के तैयार होंगे। बहुत ही टेस्टी से बनाएंगे। और ये देखें, सबसे पहले हमने क्या करना है, एक अंदर ये देखें, हमने इस तरह इसको पीस लेंगे। बारीक मूंगफली को हमने इसका पाउडर बना लेना है। ये देखें, इस तरह बच्चों को बाज़ार की चीज़ों से बचाएं और ये इस तरह घर में तैयार करके दें। बहुत ही मज़े के और टेस्टी बनके ये तैयार होते हैं। अब ये देखें, तमाम खजूरों को हमने कटिंग करके इसके अंदर से गुठलियाँ निकाल लेनी हैं। ये देखें, इस तरह तमाम खजूरों के अंदर से इसी तरह हमने गुठलियाँ निकाल के, तो इसी मसाला पीसने वाली डब्बी में ही हम इस तरह इसको पीस लेंगे। बहुत ही अच्छे तरीके से ये पिस जाती हैं। मेरी वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर ज़रूर किया करें और अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करें आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अपने दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर किया करें और बेल के बटन को याद से दबा दिया करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको आसानी के साथ मिल सके। ये देखें, खजूर के पेस्ट के अंदर तमाम मूंगफली का जो हमने मिक्सचर बनाया है इसके अंदर अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और एक डो की शक्ल में हम इसको तैयार कर लेंगे। बहुत ही मज़े के ये बन के खजूर के तैयार होते हैं। ये देखें, माशाल्लाह से एक डो की शक्ल में हमने बना लिया है। अब ये देखें, हमने इसके लंबाई की शक्ल में इसको एक अदर ट्रे के अंदर रखेंगे और लंबाई की शक्ल में इसके छोटे छोटे हम बना लेंगे। ये देखें, इस तरह। और अगर एक ही आप बड़ा बना लें तो बहुत ही मज़े के ये देखिएगा ये बन के तो तैयार होते हैं। और साथ ही ये सफ़ेद तिल लिए हैं और ये देखें, मैंने एक ही पीस बड़े साइज़ का बना लिया है। सफ़ेद तिलों को हमने हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ हल्का सा हमने ड्राई रोस्ट करना है। और उसके बाद क्या करना है ये मैं आपको बता दूं। ये देखें, इसको हमने इस तरह ट्रे में डाल लेना है और ये जो हमने बना के रखा है खजूर का और मूंगफली का, इसको इसके ऊपर सफ़ेद तिल अच्छे तरीके से लगाएंगे। ये देखें, इस तरह ये खजूर के बहुत ही मज़ेदार से ये बना के स्नैक्स से तैयार होते हैं। बहुत ही मज़े के और टेस्टी बनते हैं। बच्चों को बहुत इंशाल्लाह पसंद आएंगे। और ये देखें, सब हमने अच्छे तरीके से इनको सफ़ेद तिल लगा लिया है। इसको थोड़ी देर के लिए मैंने फ्रिज में रख दिया था। अब हम इसकी प्यारी सी कटिंग कर लेंगे। और ये देखें, माशाल्लाह से ये बहुत ही मज़े के और टेस्टी लगते हैं। और ये देखें, इसी तरह बनाएं और बना के अपने बच्चों को दें। बहुत ही मज़े के और टेस्टी बन के ये तैयार होते हैं। सर्दियों में बहुत मज़े के लगते हैं और फ़ायदेमंद चीज़ है और बच्चों को ज़रूर बना के दें। इंशाल्लाह ताला ये देखिएगा कि आपके बच्चों को बहुत पसंद आएंगे। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा।